Good morning, students of class 5th. I hope you all must be fit and fine at your home. You all should be take necessary steps to take care of yourself from COVID-19. Student, today we start our online classes with chapter number 1, which named as number. Student, first of all, we understand what is the meaning of numbers and what is the value of numbers in the match. Numbers are expressed by means of figure like 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9 are called digits. Okay, students, हम जब numbers में बात करते हैं कि whenever जब हम भी बोलना start करते हैं या लिखना start करते हैं तो हमारी counting कहाँ से start होती है? 0 से. The small unit in the numbers are 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. Number express, numbers हमारे क्या काम आते हैं? Numbers express date, time, distance, position, quantity, etc. कि numbers हम किस लिए use करते हैं कि like हमें date write mention करनी है, date write करनी है. So we write today, you know that like a 15 June. मान लीजिए as 15 June है तो we write the digit like 15 June 2020. So like it is useful to time. If I speak, what time is in your watch, so you can speak 3 o'clock. Distance, how much far your home from your school, so you can say 3 kilometers. For example, my birthday is on 6th March. In this example, we said that we are speaking about the birthday and the birthday which comes on which date? 6th March. So here the number 6, it shows the date. And the one more example of it, third planet of the sun is Earth. Like number 3rd, you know, we have 8 planets in solar system, but the Earth is number as 3rd. We use to the symbols like 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9. To write any number. Students, जो हमारे natural numbers हैं या counting number है 0 से लेकर 9 तक, ये सारे numbers हमारे क्या काम आते हैं? To form new numbers, like मैंने देखो आप 654498, ये आपके different number थे. Here I write 61 time, 51 time, 42 times, 9 and 8. So हम numbers को use करते हैं, हम small unit of numbers को use करके we can form the new numbers easily. Student, in your previous class, class 4th, we have learned about numbers. आपने class 4th में भी, क्योंकि हम जो maths है, वो nursery class से पढ़ते आ रहे हैं, तो हमने ये देखा होगा कि the smallest natural number is 1. कि हम सबसे पहले जो बात करते हैं कि हमारा जो सबसे initial number होता है, after the 0, natural, आपको पता है numbers are of 2 times, natural numbers and whole number. But जब हम natural numbers की बात करते हैं, तो उनमें सबसे छोटा number कौन सा होता है? 1. Whenever we write table, whenever we write counting, we start from 1. We not start from 0. But when we use the whole number, we start the number from 0, 1. The smallest natural number is 1. The smallest 2-digit number is 10. हमें पता है कि स्टूडेंट्स 1 से लेके 9 तक जो नंबर होते हैं उनमें 1 डिजिट एक संख्या होती है. लेकिन अब हम बात करेंगे कि नंबर 9 के बाद जो नंबर 10 होता है उसमें 2 डिजिट्स होती है, लाइक 1, 2. हम इस नंबर को 10 से भी प्रमोट करते हैं और जो हमारी सिंगल डिजिट्स होती है हम उन्हें वंस भी बोल सकते हैं. तो अगर आप मैथ्स में बात करेंगे कि मैथ्स में कितने वंस है, तो यू इजीली कैन स्पीक 1 से लेके 9 तक जितने भी नंबर्स है दे ऑल आर वंस. बट जब नंबर 10 से हम स्टार्ट करते हैं, व्हेनेवर वी राइट द नंबर फ्रॉम 10, तो हम कह सकते हैं कि नंबर 10 जो है वो टेंस है. द वर्ड टेंस मेड फ्रॉम द वर्ड 10. 10 मतलब 2 डिजिट्स. द ग्रेटेस्ट 2 डिजिट नंबर इज, जब हम काउंटिंग राइट करते हैं लाइक 91, 92, 93, 95, 96, 98 एंड 99. व्हाट कम्स आफ्टर द 99? 100. हमें पता है 100 है जो वो 3 डिजिट वाली वैल्यू है. हम बात करेंगे कि 100 में कितने नंबर्स होते हैं? 1, 2, 3. बट इफ आई स्पीकिंग यू, अगर मैं आपसे पूछूं द ग्रेटेस्ट 2 डिजिट नंबर इज विच इज, तो यू कैन स्पीक 99, बिकॉज द 99 के बाद जो भी डिजिट आएगी वो 3 डिजिट्स की होगी. इसी तरीके से द स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 100. अब हम देखेंगे कि जैसे कि नंबर जो हमारे थे 1 डिजिट वाले वो 1 से लेके 9 थे, फिर जो 10 था वो स्मॉलेस्ट 2 डिजिट था, फिर 99 जो है वो आपका ग्रेटेस्ट 2 डिजिट है. अब जो स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 100, द ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर इज 919, द स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर इज 1000, द ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर इज 9999. स्टूडेंट, अभी तक ये जो सारे डिजिट्स हैं यहाँ पे ओनली 4 डिजिट है. बट नाउ वी आर इन क्लास 5th, वी आर टॉकिंग अबाउट, वी हैव लर्न टूडे, वी हैव लर्न द 5 और मोर डिजिट्स नंबर. बट आज हम कैसे नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे? ऐसे नंबर्स जिनमें 5 या 5 से ज़्यादा डिजिट्स होगी. सो लेट्स सी.
स्टूडेंट एक चीज़ जो और बहुत इंपॉर्टेंट है वो है प्लेस वैल्यू ऑफ द नंबर या पोजीशन ऑफ द नंबर। हम देखेंगे कि जैसे मैंने आपको बताया था वन से लेकर नाइन जो भी नंबर्स होते हैं वो सब वंस होते हैं, तो हम उसे किससे प्रोनाउंस करते हैं, कैसे राइट करते हैं वन से। फिर जो टू डिजिट नंबर्स होते हैं हम उन्हें टेंस बोलते हैं, थ्री डिजिट नंबर को हम हंड्रेड्स बोलते हैं। सो लेट्स सी स्टूडेंट, फर्स्ट वी अंडरस्टैंड बिफोर द प्लेस वैल्यू ऑफ द नंबर वी अंडरस्टैंड कि मान लीजिए हमें कोई दो कोई भी नंबर दिए और आपसे बोला जाए कि फॉर्म न्यू नंबर, इट्स मीन कि आप कोई भी टू नंबर्स इसी से फॉर्म करो। तो हेयर आई राइट द डिजिट टू एंड थ्री, मैंने यहाँ पे क्या संख्या ले ली है टू एंड थ्री, द फॉर्म नाउ नंबर आर कि हमने नंबर टू एंड थ्री से कौन से डिजिट्स फॉर्म किए हैं 23 and 32, बिकॉज अब आप देखो कि एक नंबर आपका टू था और एक नंबर आपका थ्री था, बट व्हेनेवर वी राइट द बोथ नंबर Togetherly, I write it 23 and just its opposite is 32. इसी तरीके से मैंने वन मोर डिजिट लिए लाइक 9 and 8, जब मैंने इसको फॉर्म्ड आउट किया तो वॉट आई गेट 98 एंड इट्स अपोजिट इज 89। द नंबर बाई 2, 3 and 4 आर। अब देखो अभी तक हम टू डिजिट्स वाला देख रहे थे, बट अब हम देखेंगे कि अगर हमारे नंबर में थ्री डिजिट्स होंगे तो वॉट विल डू। तो 2, 3, 4 इज़ अ वन नंबर। अब यू कैन चेंज द नंबर नंबर्स प्लेस, आप नंबर्स को चेंज करके भी आप नए नंबर्स फॉर्म कर सकते हो लाइक 324, 423, 432। इसी तरीके से स्टूडेंट्स आप फोर डिजिट्स वाले नंबर भी ले सकते हैं लाइक आई एम टेकिंग नंबर 1234 टू मेक द वर्ड्स टू मेक द नंबर 1234, 2134, 3124। स्टूडेंट वी कैन मेक मैनी एंड मोर नंबर्स विच आर पॉसिबल टू मेक द गिवन नंबर। स्टूडेंट नाउ वी अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ प्लेस वैल्यू कि अब हम देखेंगे कि प्लेस वैल्यू ऑफ द नंबर क्या होती है। स्टूडेंट इट इज़ अ टेबल गिवन ऑफ द डिफरेंट नंबर्स, यहाँ पे आप देखिए कि नंबर्स लिखें और यहाँ पे एक कॉलम है प्लस वैल्यू एंड यहाँ लिखा है प्लेस वैल्यू ऑफ द डिजिट। सो हेयर द माई पॉइंट इज नेम द प्लेस वैल्यू ऑफ इनसर्कल वैल्यू ऑफ गिवन टेबल। स्टूडेंट जैसे आपने क्लास 4 में पढ़ा होगा कि वंस टेंस हंड्रेड्स हम पढ़ते थे, तब तक सिर्फ आपने ओनली 1000 तक पढ़ा था, बट यहाँ पे हम 10,000 तक भी डिजिट्स पढ़ेंगे। वी आर टॉकिंग अबाउट टुडे 5 and more डिजिट्स। सो हेयर इज योर डिजिट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी रीड दिस नंबर वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड। यू नो स्टूडेंट इन दिस नंबर वी हैव दिस इज अ फोर डिजिट नंबर लाइक 1, 2, 3, 4। अब हमें यहाँ पे क्या करना है कि जो हमें प्लेस वैल्यू बतानी है जो नंबर सर्कल्ड है इनसर्कल्ड है, तो आप देखोगे कि देयर इज़ अ नंबर फोर, जो नंबर फोर है वो अभी आपका कैसा नंबर है इनसर्कल्ड। स्टूडेंट हमें कैसे रीड करते हैं, जो नंबर वन होता है हम इसे वंस बोलते हैं, देन टेंस हंड्रेड्स और थाउजेंड। यहाँ पे फोर डिजिट नंबर है तो फोर डिजिट नंबर इज थाउजेंड, बट हमें यहाँ पे सिर्फ ओनली फोर की प्लेस वैल्यू बतानी है, वैल्यू नहीं बतानी है, ओनली प्लेस वैल्यू कि ये कौन से नंबर पर है। तो इट इज़ ऑन द वंस एंड यू नो वंस मतलब वन, हम जब वंस हो गए तो वन तो हम डिजिट को क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं लाइक आपके डिजिट यहाँ पे फोर है तो हेयर आई मल्टीप्लाई नंबर 4 into 1 equals to 4। तो आप देखो यहाँ पे वैल्यू ऑफ द डिजिट क्या हो जाएगी 4 into 1 equals to 4। अब नाउ अगेन वी रीड द नंबर वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, हेयर द इनसर्कल नंबर इज वन, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई राइट द प्लेस वैल्यू ऑफ इट वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड। सो हेयर आई राइट स्पेलिंग ऑफ, अब यू नो दैट कि हेयर इज़ अ नंबर इज वन, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई राइट द नंबर मल्टीप्लाई बाय नो एंड वी नो वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड, हम थाउजेंड कैसे लिखते हैं लाइक दिस, तो हेयर वी मल्टीप्लाई द नंबर वन बाय 1000, तो 1000 बन जा 1000। सो अगेन वी रीड द नंबर वंस टेंस हंड्रेड थाउजेंड 10,000 lakh, दिस नंबर इज 7,81,234, बट हेयर इन नंबर इज 2, सो अगेन वी रीड इट्स प्लेस वैल्यू वंस टेंस हंड्रेड्स, इन हंड्रेड्स वी हैव थ्री डिजिट्स, सो हेयर द डिजिट इज 2, फर्स्ट ऑफ ऑल राइट द नंबर 2 एंड यू नो इन हंड्रेड्स वी हैव थ्री डिजिट्स, सो हेयर आई राइट 100 एंड नाउ आई मल्टीप्लाई 100 by 100, 100 to 200। Here the number is 1, 10, 100, 1,000, 10,000 lakh, 10 lakh. Here the place value of 57,98,201. So no, here the number is 5. So now I multiply by 10 lakh. You know student, 10 lakh mein 6 digits hoti hai.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 into 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Suren, now we read the number. 1, 10, 100, 1,000, 10,000. Here, our circle's number is 9. So first we write the number 9. And you know, in the number 5, in the number 9, we have to multiply by 1, 2, 3, 4. So that is 90,000. So now the number is 1, 10, 100. So here the encircle number is 9, which position is tens. So first we write the number 9 and multiply by 10. Students, हम 10 digits को form करते हुए 2 digit number से multiply करेंगे. 9 tens are 90. Students, now we learn the new concept of this chapter, extension of number. Extension of number का मतलब क्या होता है? Expanded form. When we write number like मैंने बोला कि 160, तो हम देखेंगे कि इसमें 116 को हम कैसे कैसे सेपरेट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, हरीज नंबर 1, 10, 100, 1,000, 10,000. सो हेयर माई नंबर इज 85,240. स्टूडेंट्स, अब हम देखेंगे कि नंबर्स को हम सबसे पहले कैसे एक्सपेंड करेंगे. स्टूडेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी प्लेस वैल्यू गिवन करेंगे. तो हेयर आई राइट द नंबर सेपरेटली. माई फर्स्ट नंबर इज वंस. यू नो द प्लेस वैल्यू ऑफ 0 इज वंस. द प्लेस वैल्यू ऑफ 4 इज टेंस. द प्लेस वैल्यू ऑफ 2 इज 100. द प्लेस वैल्यू ऑफ 5 इज 1,000 एंड द प्लेस वैल्यू ऑफ 8 इज 10,000. स्टूडेंट्स, ये तो आप सबको आता है कि हम उसकी इजीली पोजीशन बता देते हैं कि जो नंबर 1 होगा उसे हम 1s, 2 वाले को 10s, 3rd वाले को 100, 4 को 1,000 एंड नंबर 5 को वी कैन स्पीक 10,000. बट स्टूडेंट्स, हमें एक्सपेंडेड फॉर्म में करना है, तो हम इसे एक्सपेंड कैसे करेंगे? मीन्स हमें हमारे से कोई मिस्टेक ना हो, इसलिए हम प्रॉपरली उसे कैसे करेंगे? तो स्टूडेंट्स, हम क्या करेंगे, हमें पता है जो वंस होता है, हम उसके लिए क्या करते हैं, जब भी हम वंस के लिए बात करेंगे तो हम नंबर्स को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे. जब भी टेंस वाले डिजिट की बात होगी तो हम नंबर को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे. बिकॉज फॉर द टेंस डिजिट वी यूज बाय, वी मल्टीप्लाई बाय 10. सो द नंबर 3rd इज 100, द नंबर 4 इज 1,000 एंड नंबर 5 इज 10,000. सो दिस इज द वे टू मल्टीप्लाई द नंबर. सो देखो, हमारी जो फर्स्ट डिजिट थी वो क्या है, 0. तो व्हेन आई मल्टीप्लाई बाय 1, आपको पता है कि व्हेन वी मल्टीप्लाई एनी डिजिट बाय 0, वी गेट द रिजल्ट एज 0. अब लाइक द सेकेंड नंबर इज 4, हेयर आई राइट द नंबर 4 एंड मल्टीप्लाई बाय 10s, क्योंकि हमें 10s की वैल्यू बतानी है, 40. इसी तरीके से 2 को मैंने 100 से मल्टीप्लाई किया, सो आई मल्टीप्लाई गेट द रिजल्ट 200. 5 मल्टीप्लाई बाय 1,000, 5,000. 8 मल्टीप्लाई बाय 10,000, 80,000. एंड दिस इज़ अ वेरी ईजी वे. अब स्टूडेंट, हमें क्या करना है, इन नंबर्स को ऐड करना है कि हमने इसको सही तरीके से, जो हमारा एक्सटेंशन है वो प्रॉपर है नहीं. तो स्टूडेंट्स, हम कैसे राइट डाउन करेंगे, हम इसको नॉर्मली, जैसे कि हम सारे नंबर्स को नॉर्मली ऐड करते हैं, हम इनको ऐसे भी ऐड करके लिख सकते हैं. लाइक जनरली, जैसे अगर आपको कन्फ्यूजन है तो, सो हियर द नंबर इज 0, 4, 2, 5, 8. दिस इज़ अ बेसिक वे. ये हमारा बहुत सिंपल वे होता है नंबर्स को ऐड करने का. बट स्टूडेंट, अभी हम बड़े हो गए तो अब हम अलग तरीके से नंबर्स को ऐड करेंगे. तो स्टूडेंट्स, हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेंगे कि जो हमारे डिजिट है 1, 10, 100, 1,000, 10,000, हम इस डिजिट के फर्स्ट वाले डिजिट को लेंगे. आप देखोगे कि इस डिजिट के बाकी के जो 4 नंबर्स हैं वो कैसे हैं, 0. तो वी आर टेकिंग ओनली 8 फ्रॉम हेयर एंड आई राइट इट हेयर. अब दूसरा नंबर जो हमारा है 5, विच इज़ आई राइट हेयर. फिर 2, विच इज़ आई राइट हेयर. आई टेकिंग नंबर 4, विच इज़ आई राइट हेयर. एंड 0. यू नो, अगर यहाँ 0 की जगह 2, 3, 4 होता तो हम उसे यहीं लिखते. तो स्टूडेंट्स, इस तरीके से हम हमारे नंबर्स को क्या कर सकते हैं, वी कैन फॉर्म आवर नंबर्स ईजिली. नाउ वी लर्न द कॉन्सेप्ट ऑफ कंपैरिजन ऑफ नंबर्स. कंपैरिजन क्या होता है, मान लीजिए स्टूडेंट्स, कोई नंबर छोटा बड़ा होता है तो हम उसे क्या बोलेंगे, या कोई नंबर इक्वल होता है, तो इस टाइप के जो फॉर्मेशन को या इस मैथड को हम क्या बोलते हैं, कंपैरिजन ऑफ नंबर. इन दिस कॉन्सेप्ट वी हैव लर्न अबाउट ओनली 3 थिंग्स. सो लेट्स सी. फॉर द लार्ज नंबर, लार्ज मतलब ग्रेटेस्ट नंबर. स्टूडेंट, जब ग्रेटेस्ट नंबर होगा तो हम क्या करेंगे, वी कैन यूज़ अ नंबर. वी हेयर वी हैव 2 नंबर्स, 98 एंड 99. So in this our number 99 is greatest. So we use this symbol for it. For the small number, smallest number या lowest number. कि smallest और lowest number के लिए क्या होगा, here are the two numbers 99 and 56.
but in the both the numbers 56 is small number, so we can use this symbol for the same number. कि अगर हमारे नंबर सेम होंगे लाइक 80 और 80, सो वी कैन यूज़ द सिंबल इक्वल. नाउ द न्यू कॉन्सेप्ट इज असेंडिंग ऑर्डर. इन दिस सिस्टम और मैथड वी राइट टू द नंबर्स फ्रॉम द स्मॉलेस्ट टू द ग्रेटेस्ट. कि असेंडिंग ऑर्डर हमारे क्या होते हैं, जब हम नंबर्स को छोटे से लिखना स्टार्ट करते हैं, मतलब कि आपको बहुत सारे डाटा गिवन है, बहुत सारे नंबर्स गिवन है, आप जब छोटे नंबर से लाइक मैंने आपको बोला 1, 2, 3, 4, अगर मैं आपको इन सब नंबर्स को मिक्स कर दूँ, शफल कर दूँ, मैं बोलूँ नंबर 9 को पहले लिखेंगे या नंबर 1 को पहले, तो आप बोलोगे कि नंबर 1 इज़ द स्मॉलेस्ट नंबर. तो जब हम नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर के फॉर्म में लिखते हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट द नंबर फ्रॉम 1, देन 2, 3, 4. सो वी ईजिली वी कैन से दैट कि जब असेंडिंग मेथड होता है, जब असेंडिंग ऑर्डर्स में हम नंबर्स को फॉर्म करते हैं या राइट डाउन करते हैं, तो सबसे पहले हम छोटे नंबर को लिखते हैं, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा. सो लेट्स सी फॉर एन एग्जांपल, अरेंज द गिवन नंबर्स इन असेंडिंग ऑर्डर. सो रेंज हियर आर नंबर्स आर 387, 4462, 17347, 986, 38432. स्टूडेंट्स आप देखेंगे कि ये जो हम इसे कैसे चेक करेंगे, इजी तरीका हमारा क्या होता है कि हम नंबर्स को हम देखेंगे कि ये 3 डिजिट नंबर है, ये 4 डिजिट, ये 5 डिजिट, ये 4 डिजिट, ये 5 डिजिट. बट स्टूडेंट हम इसको ऐसे नहीं चेक कर सकते, हमें काउंटिंग आती है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखेंगे कि हमारी जो स्मॉल डिजिट्स है लाइक 387 और 986, ये दोनों कैसे डिजिट्स हैं, 3 डिजिट नंबर है. लेकिन हम इसमें भी चेक करेंगे कि वेन एवर वी राइट द काउंटिंग कि 337 इज कम्स बिफोर, या ये नंबर छोटा है, ये नंबर छोटा है. इन बोथ द नंबर्स हम कंपैरिजन करेंगे कि कौन सा नंबर छोटा है. सो नो वेर वी राइट द काउंटिंग, तो हम क्या देखते हैं कि 387 जो है वो स्मॉल नंबर है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई राइट द नंबर 387, फिर मुझे पता है 3 डिजिट्स में और कौन से डिजिट थी, 986. सो दिस नंबर हेयर आई राइट. अब आप देखो कि 3 डिजिट 4 डिजिट्स वाली नंबर ओनली 1 है, तो वेरी इजीली वी कैन राइट इट हेयर. अब हमारे पास 5 डिजिट नंबर, एक इज 17347 और एक नंबर है 38432. तो वेरी क्लियर 17,000 स्मॉल नंबर, सो हेयर आई राइट, एंड 38432 इज द ग्रेटेस्ट नंबर. सो स्टूडेंट्स हमने क्या किया, फर्स्ट ऑफ ऑल आई राइट द 3 डिजिट नंबर, 3 डिजिट नंबर, 4 डिजिट नंबर, और जो हमारे पास 2 5 डिजिट नंबर थे उनमें हमने कंपेरिजन किया, और हम इस तरीके से सारे नंबर्स को लिख सकते हैं. नाउ लर्न अबाउट द डिसेंडिंग ऑर्डर. अब देखिए स्टूडेंट, डिसेंडिंग ऑर्डर इज जस्ट अपोजिट ऑफ असेंडिंग ऑर्डर. असेंडिंग ऑर्डर्स में हम क्या करते थे, फर्स्ट वी राइट द स्मॉल नंबर, दैन उससे ग्रेटर, उससे ग्रेटर. बट इन दिस मैटर वी हैव राइट द नंबर्स फ्रॉम द ग्रेटेस्ट टू द स्मॉलेस्ट. कि लाइक अगर मुझे इसी नंबर को, मान लीजिए कि मुझे क्या करना है, इनको ग्रेटेस्ट फॉर्म में लिखना है, तो सबसे पहले हम डिसेंडिंग ऑर्डर पे लिखना है, तो सबसे पहले हम नंबर्स को वही कंपैरिजन करेंगे, एंड फर्स्ट ऑफ ऑल वी राइट द नंबर ग्रेटेस्ट. कि सबसे पहले हम बड़ा नंबर लेंगे, फिर उससे स्मॉल, फिर उससे स्मॉल, फिर स्मॉल. सो लेट्स से फॉर एन एग्जाम्पल, अरेंज द गिवन नंबर इन डिसेंडिंग ऑर्डर. हियर द नंबर्स आर 986, यू नो इट इज़ वेरी स्मॉल नंबर, 6421, यू नो दिस इज 3 डिजिट, दिस इज 4, दिस इज 5 डिजिट नंबर, दिस इज 3, एंड दिस इज 5 डिजिट नंबर. सो स्टूडेंट्स हमें ग्रेटेस्ट से स्टार्ट करना है, तो हम पहले 5 डिजिट्स वाली डिजिट्स को चेक करते हैं. तो टुडे वी हैव दीज 2 नंबर्स, हमारे पास एक नंबर ये है 5 नंबर 5 डिजिट्स वाला, और एक ये है. बट हमें ये देखना है कि व्हेनेवर वी राइट द काउंटिंग कि विच वन इज़ ग्रेटर नंबर. तो आप देखोगे कि आपके पास जो 5 डिजिट नंबर है उसमें 87,346 है, विच इज़ मोर ग्रेटर दैन 14,176. वी राइट इन डिसेंडिंग ऑर्डर. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई राइट दिस नंबर 87,346, आफ्टर दिस आई राइट द नंबर 14,176. अब हमारी 5 डिजिट नंबर्स आर फिनिश. अब हम देखते हैं कि हमारी 4 डिजिट नंबर कैसी है. हेयर इज़ ओनली 1 डिजिट, विच इज़ 4 डिजिट नंबर. सो दिस इज़ आई राइट हेयर. फिर आप देखो कि आपके 3 डिजिट नंबर थे, अब यू हैव 986 एंड 979. तो आप इन दोनों में कंपैरिजन करोगे कि इन दोनों नंबर्स में से बड़ा नंबर कौन सा होगा, तो मैं देख सकती हूँ कि 986 इज़ अ ग्रेटर दैन 979. सो द लास्ट नंबर इज 976, विच इज़ द स्मॉल नंबर इन ऑल द नंबर. सो स्टूडेंट वी कैन सी दैट असेंडिंग एंड डिसेंडिंग आर द मैथड्स बोथ आर अपोजिट टू ईच अदर. स्टूडेंट्स नाउ वी डिस्कस द क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर. सो लेट्स स्टार्ट.
So student, first of all we read the question number one. Write the numerals for the following. Numerals का मतलब क्या होता है? Numbers. Here are the. यहाँ पे आपको क्या given दे रखे हैं? आपको यहाँ पे words दे रखे हैं कि आपको numbers किस में दे रखे हैं? Words में. अभी आपको इसको किस में convert करना है? Numerals means number में. So first we read 1600. 1600. So how can we write this? So student, हम कैसे इस number को numerals में write करेंगे? Yeah, the number is 1600. So, ऐसे मैंने आपको बताया था, we write the number as place value. So, when the number is 1000, you know, 1 stands 100,000. तो कितने thousands है हमारे पास? 1. So, here I write 1000. You know, 600. अब hundreds कितने हैं? 6. तो, H के नीचे मैं क्या लिख दूंगी? Hundreds के नीचे 6. अब आप देखो कि tens और ones में कुछ नहीं है, तो here I write the 00. So, the new number is formed. 1600. So our next new number is 5042. Again we write the place value of the number. Ones, tens, hundreds, thousand. So how many thousands we have here? 5 and 41. अब इन्होंने hundreds में कुछ नहीं बोला है हमें, तो हम क्या करेंगे hundreds के लिए? ज़ीरो लगा देंगे. अब 42, 40 कहाँ आता है? वन टेंस. तो हम यहाँ क्या करेंगे? टेंस पे 4 लिख देंगे. एंड जो 2 है वो कैसा? द क्वेश्चन नंबर 2 इज राइट द वर्ड फ्रॉम ऑफ द फॉलोइंग. स्टूडेंट्स, हमें यहाँ पे क्या है? न्यूमरल्स गिवन है. लाइक फर्स्ट वी रीड दिस नंबर. वन टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड. हेयर द नंबर इज 24056. अब हमें पता है ये नंबर क्या है? 24056. बट हमें इसे किस में लिखना है? वर्ड फ्रॉम में. वर्ड फ्रॉम मतलब कि आपको इसे स्पेलिंग में लिखना है. सो हाउ कैन वी राइट इट? सो द नंबर इज 24056. हमें पता है कि नंबर कैसा है. स्टूडेंट, जब वैसे तो हम जब प्लेस वैल्यू चेक करते हैं तो हम डिजिट्स की कैसे प्लेस वैल्यू चेक करते हैं? कि फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसको वंस देखते हैं, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड. बट वैन वी राइट द न्यूमरल्स एज अ फॉर्म ऑफ वर्ड फॉर्म, हम उसे कैसे देखते हैं? कि हम उसके लास्ट डिजिट से. और यहाँ पे जो हमारी फर्स्ट डिजिट है इस नंबर की कौन सी है? 24. लेकिन 2 इज़ नॉट अ वंस. हमें पता है इसके प्लेस वैल्यू कितनी है? 24,000. सो हियर वी राइट 24,000. ओके, नाउ वी सी दैट द प्लेस वैल्यू ऑफ 6 इज वंस. बट हम इन दोनों नंबर को साथ में पढ़ेंगे. सो जब हम 56 को साथ में पढ़ते हैं तो वो क्या टेंस नंबर है? तो हम लिखेंगे 24,000. अनदर नंबर वी हैव हियर. अगेन वी रीड इट. वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड. सो हियर द नंबर इज 40,000. अब यहाँ पे हंड्रेड्स और कुछ भी नहीं है, ओनली वन से. हाउ मच? 9. तो वी राइट द नंबर 40,009. नाउ वी रीड द क्वेश्चन नंबर 3. द क्वेश्चन 3 इज राइट द एक्सपेंडेड फॉर्म ऑफ द फॉलोइंग. स्टूडेंट, राइट द एक्सपेंडेड फॉर्म ऑफ द फॉलोइंग. हियर द क्वेश्चन इज कि हमारा क्या क्वेश्चन है? कि आपको क्या बताना है एक्सपेंडेड फॉर्म ऑफ द नंबर्स. कि हमारे यहाँ पे क्या नंबर है? वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंड. सो हेयर द नंबर इज 12,372. एक्सपेंड करने के लिए हम कैसे करते हैं? नंबर्स को डिफरेंट डिफरेंटली सेपरेट करते हैं. तो देखते हैं कैसे करते हैं. लेट्स सी स्टूडेंट, हेयर द नंबर इज 12,372. स्टूडेंट, सबसे पहले हमें इसकी प्लेस वैल्यू राइट करेंगे. सो वी राइट वंस, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड एंड टेन थाउजेंड. अब हम देखेंगे कि द प्लेस वैल्यू ऑफ 2 इज वंस, द प्लेस वैल्यू ऑफ 7 इज टेंस, द प्लेस वैल्यू ऑफ 3 इज हंड्रेड, इट्स प्लेस वैल्यू थाउजेंड एंड द प्लेस वैल्यू ऑफ 1 इज 10,000. स्टूडेंट, अब हमने क्या किया? इसे एज अ फॉर्म ऑफ प्लेस वैल्यू राइट कर दिया. बट अब हम इसे किसी किस फॉर्म में कन्वर्ट करना है? एक्सपेंडेड. तो हम इसे कैसे करेंगे? हमें पता है जो 2 इज अ वंस, तो हम जब भी नंबर वंस में होते हैं हम उसे किससे मल्टीप्लाई करते हैं? 1 से. तो 2 इंटू 1. स्टूडेंट, जब हम इसको क्या करते हैं? हम इनके बीच में प्लस का साइन लगाते जाते हैं एक नंबर के बाद में. नाउ द नंबर इज 7. टेंस वाले डिजिट को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे? 10 से. तो 7 इंटू 10 प्लस
हंड्रेड्स पे, 3 × 100, 2 पे, 2 × 1000 प्लस 1 × 10000. नाउ हियर वी राइट द मल्टीपल्स ऑफ इट. मैंने 1 को 1000 से मल्टीप्लाई किया, व्हाट आई गेट? 10000. 2 × 10000, 2000. 3 × 100, 300 प्लस 7 × 10, 70 प्लस 2 × 1, 2. सो दिस इज़ द एक्सपेंडेड फॉर्म ऑफ योर नंबर. कि जब हम नंबर्स को फर्स्ट ऑफ ऑल, जब भी हम एक्सपेंड करेंगे, हम नंबर्स को फर्स्ट ऑफ ऑल हम उसकी प्लेस वैल्यू राइट डाउन करेंगे. प्लेस वैल्यू के बाद हम देखेंगे कि वंस को वन से मल्टीप्लाई करते हैं, टेंस को टेन से करते हैं, हंड्रेड्स में हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं. इसी तरीके से हम सारे नंबर, अगेन आई टेक अ नंबर, वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, 10000. हियर द नंबर इज 23434. अगेन वी गिव इट्स प्लेस वैल्यू, राइट वंस, वन, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड एंड 10000. द प्लेस वैल्यू वंस इज 4. हमें पता है कि 4 की प्लेस वैल्यू वंस है, 3 की टेंस, 4 की हंड्रेड, 3 की थाउजेंड एंड 2 की 10000. अब हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे. सो वी मल्टीप्लाई 4 बाय 1 बिकॉज द इट इज़ अ वंस प्लस. नाउ वी मल्टीप्लाई 3 बाय 10 प्लस 4 × 100 प्लस 3 × 1000 प्लस एंड 2 × 10000. अब हम यहाँ इसके मल्टीपल्स राइट कर देते हैं. सो देयर इज 2 × 10000 इज 20000 प्लस 3 × 1000 3000 प्लस 4 × 100 400 प्लस 3 × 10 30 प्लस 4 × 1 4.